जब एक डॉग को रेबिस हो जाता है तो वो किसी को भी काटना पीटना शुरू कर देता है, चाहे आपने उसका कुछ बिगाड़ा हो या ना बिगाड़ा हो, पर वो आपको लव डोज दे ही देगा। रेबिस सिर्फ डॉग को नहीं होता बल्कि दुनिया के हर जानवर को होता है। और जरा सोचो, एक 10 फुट के भालू को रेबिस हो जाए तो वो कैसा बिहेव करेगा। अब इतना मत सोचो, मेरे पास वो वीडियो पड़ा है, लेकिन वार्निंग, कमजोर दिल वाले इस वीडियो को अकेले ना देख। वीडियो देखने से पहले अगर आपको कभी मच्छर ने काटा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लाइक और सब्सक्राइब वो ही करेगा जिसको मच्छर ने काटा है। वीडियो देखो और कमेंट में बताओ आपको वीडियो कैसी लगी, फनी लगी, नॉर्मल लगी, हॉरर लगी।